समंदर की डेप्थ में एक ऐसा एनिमल रहता है जिसका मुंह उसकी बॉडी से भी बड़ा खुलता है। इसे गुलपर ईल कहते हैं। इसका नीचे वाला जॉ एक बिल्कुल बड़ी थैली की तरह खुलता है, जिससे ये अपने से बड़े साइज के शिकार को भी निगल सकती है। इसकी बॉडी का शॉकिंग फैक्ट इसकी टेल पर मौजूद पिंक कलर की लाइट है, जिसे देखकर छोटे शिकार खुद इसके मुंह के करीब आ जाते हैं। आपने इस हैरत अंगेज मखलूक को पहले देखा है तो कमेंट्स में बताएं। मोर इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।